Jesus says in John 14, 19, because I live, my children, you will also live. Welcome to the Jesus Calls Gujarat Prayer Festival. Jesus Calls a Prayer Festival Gujarat ka bahut swagat chhe. Jesus calls and God bless you. Yeshu tumne bolave chhe ane Prabhu tumne aashirvad aape. Welcome my friends to the presence of the living God. हमारे प्रिय मित्रों, जीवित परमेश्वर की उपस्थिति में हम आपका स्वागत करते हैं। There was a man in the scriptures, his name was Job. और बाइबल में एक व्यक्ति का नाम है जिसका नाम अय्यूब है। You know, he was so rich. वो बहुत धनाढ्य व्यक्ति था। He had a beautiful family. उसके पास बड़े खूबसूरत परिवार थे। He had a great name. उसका नाम बहुत नाम ऊंचा था। And everybody respected him. और हर एक व्यक्ति उसका सम्मान करते थे। He had everything that the world could offer. और जो कुछ संसार दे सकता था सब उसके पास था। And along with it, he was a righteous man. और उसके साथ साथ वो धर्मी पुरुष भी था। But suddenly, evil hit him. और अचानक दुष्ट ने उसको स्पर्श किया। The evil came and destroyed everything he had. और जो कुछ भी उसके पास में था दुष्ट ने आके सब बर्बाद कर दिया। Children died. बच्चे मर गए। All his properties were taken away. उसकी सारी संपत्ति उससे ले ली गई। Either stolen or destroyed through natural calamity. या तो चोरी गया या तो प्राकृतिक आपात ने उसके पूरे संपत्ति को बर्बाद किया। He became sick. वो बीमार हो गया। Sitting in the dust in the street and scratching. और रोड के धूल में बैठ के अपने घाव को रगड़ता था। His wife said, "Curse God and die." उसकी पत्नी ने कहा, परमेश्वर को श्राप दे और मर जा। All his fame and name left him. उसकी सारी प्रसिद्धता और नाम छोड़ के चला गया। No more respect. कोई भी उसको सम्मान नहीं देता। Only you, when you have everything, people will respect. जब आपके पास सब कुछ होगा, तभी लोग आपको सम्मान देंगे। But it was at that time. लेकिन ऐसे वक्त पे, Job still said. अय्यूब निस्थिर और बैठा रहा। Lord, प्रभु, now, अभी, even now, अभी भी, I know you can do anything. आप इस वक्त भी हमारे लिए कुछ भी कर सकते हैं। Even now, at this point, I believe that you can do anything. और उसने कहा, प्रभु, मैं विश्वास करता हूँ, इस घड़ी में भी आप कुछ भी कर सकते हैं। Because, इसलिए, I know you are alive. मैं जानता हूँ कि आप जीवित हैं। My Redeemer lives. मेरा छुड़ाने वाला जीवित है। I may have lost everything. शायद मैंने सब कुछ को खो दिया। I may be at the point of death. हो सकता है कि मैं मृत्यु के सलिया में हूँ। But I know. लेकिन मैं जानता हूँ। My God lives. मेरा परमेश्वर जीवित है। My Redeemer. मेरा छुड़ाने वाला। He lives. वो जीवित है। He is only testing me. वो सिर्फ मुझे परख रहा है। After he tests me. और जब मुझे परख लेगा, he'll make me come forth as gold. वो मुझे सारी बातों में तसल्ली देगा। The same God who raised Job is here. और वही परमेश्वर जिसने अय्यूब को उठाया वो हमारे साथ में है। God heard this challenging word of Job. और अय्यूब के चुनौती भरे शब्द को परमेश्वर ने सुना। He said, Job says in the midst of all his losses that I am alive and I can do anything to help him. और अय्यूब कहता है अपने सारी बातों को खोने के बाद कि प्रभु मेरी सहायता कर सकता है। So let me go. तो मुझे जाने दो। So let me go. मैं जाऊंगा। Let me go and help him. मैं जाके उसकी सहायता करूंगा। God came. परमेश्वर आया। And according to the words of Job. और अय्यूब के वचन के अनुसार। God raised him up again. परमेश्वर ने फिर से उसको उठाया। And he saw four generation in his family. उसने अपने वंश में चार वंश वालियों को देखा। He was alive. वो जीवित था। And he had double the riches that he lost. और जो उसने खोया था उसका दुगना सब उसको मिल गया। Joy. आनंद। And riches. और संपत्ति। God will give it to you. परमेश्वर आपको भी देगा। Would you believe him? क्या आप उसके पर यकीन करेंगे? Do you say I have lost everything? क्या आप कहते हैं कि मैंने सब कुछ खो दिया? Just tell Jesus. यीशु से बस बोल दीजिए। Lord, प्रभु जी, I have not lost you. मैंने आपको नहीं खोया है। You are enough for me. तू मेरे लिए काफी है। You are enough for me. तू मेरे लिए काफी है। You are enough for me, Lord. तू मेरे लिए काफी है।
You can do anything. आप कुछ भी कर सकते हैं. He will now show that he can do anything to build up your life again. और वो अभी बताएगा कि आपकी ज़िंदगी का निर्माण करने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं. बाइबल कहता है कि परमेश्वर परिवारों से प्रेम करता है. जी हाँ, आपके परिवारों के लिए प्रार्थना कर ईश्वर की आशीषों को लाने के लिए बहन डॉक्टर स्टेला दिनाकरन पुणे शहर में आ रही हैं. Through you, he will change the whole family. दीड वर्षापासून मी आणि माझी पत्नी विभक्त झालो होतो. सैतानाने आमच्या दोघांमध्ये अडकळण घातलं. सैतानाने पूर्णपणे तिचा ताबा घेतला होता. प्रार्थनेने आलो. We are going to build their home in a strong way. No separation. जे परमेश्वराने जोडलंय तो कुठला मनुष्य तोडू शकत नाही. Jesus is coming with you. Praise the Lord. The Lord has united this family. Come on, people of God, give glory to Jesus. उसके दोनों आँख है ना वो तेरी थे. उसके दोनों आँखों का ऑपरेशन किया था, पर ये साइड में उसके दो टाका निकल गया था. May not be able to see properly. Have problem in your eye. The Lord is healing you 100%. आज पूरा उसका जख्म भर गया, उसका क्लियर हो गया. उसके अंदर ऐसा छेद था, ऐसा खिला हुआ और कोई घुसा है ऐसा दिखता था. Now I see absolutely there is no hole. आणि आता तिकडे बिल्कुल काही भोग नाही. Jesus has done this. येशूने हा चमत्कार केला. Come on, give glory to Jesus. सभाओं की तिथि है दिनांक 25 और 26 मई 2013. समय संध्या 6 बजे से. स्थान है हिंदुस्तान एंटीबायोटिक ओपन ग्राउंड, नेहरू नगर रोड, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक कॉलोनी के पीछे, पिंपरी, पुणे, महाराष्ट्र. अधिक जानकारी हेतु निम्न नंबरों पर संपर्क करें. God promises to every one of you today that he is going to bless you in an abundant measure. आप अपने पूरे परिवार वरिष्ठ मित्रों के साथ इन सभाओं में शामिल होकर अपने जीवन में परमेश्वर की आशीषों को प्राप्त करें. आइए अब हम सुनते हैं स्वर्गीय भाई डॉक्टर डीजीएस दिनकरन के द्वारा दिए गए संदेश के एक भाग को. Let us turn to the book of Revelation chapter 22 and verse 20. आइए प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 वचन 20 देख लेते हैं. और जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है, हाँ मैं शीघ्र आने वाला हूँ. आमीन. हे प्रभु यीशु आ. Surely I am coming quickly. निश्चय मैं शीघ्र आने वाला हूँ. Matthew 24:14 से मत्ती 24:14 कहता है, This gospel about the kingdom of God shall be preached all over the world. परमेश्वर के राज्य का ये सुसमाचार पूरी दुनिया में प्रचार किया जाएगा. Then he will come. और फिर वो आएगा. Till then he has to wait. तब तक उसे राह देखनी होगी. Jesus Christ is waiting. यीशु मसीह राह देख रहा है. He is waiting on the other side of heaven. वो स्वर्ग में उस पार राह देख रहा है. I want the holiness of my people to be made perfect. मैं चाहता हूँ कि मेरे लोगों की पवित्रता सिद्ध की जाए. Let the man who thinks he is holy become more holy. जो मनुष्य सोचता है कि वो पवित्र है वो और ज्यादा पवित्र हो जाए. I come quickly. मैं शीघ्र ही आने वाला हूँ. Hallelujah. Hallelujah. But my dear brothers and sisters. लेकिन मेरे प्यारे भाइयों और बहनों. Let me say one thing and close. चलिए एक बात कहकर मैं संदेश करता हूँ. God is not a God, a hard-hearted person. परमेश्वर तो कठोर दिल वाला परमेश्वर नहीं है. He is teaching you patience. वो आपको धीरज सिखा रहा है. Why he is teaching you patience? वो आपको धीरज क्यों सिखा रहा है? Why he is teaching you patience? वो आपको धीरज क्यों सिखा रहा है? Now let us read two golden verses. आइए दो सुनहरे वचन पढ़ते हैं. James 1:4. याकूब अध्याय 1:4. Let us hear. आइए इसे पढ़ते हैं. पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो कि तुम पूरे और सिद्ध हो जाओ और तुम में किसी बात की घटी न रहे. You should not be lacking in anything. तुम में किसी बात की घटी न रहे. You should be perfect. तुम सिद्ध हो जाओ. You should be complete. तुम परिपूर्ण हो जाओ. That is why I want to pace your patience also to be perfect. और इसीलिए वो चाहता है कि आपका धीरज भी सिद्ध हो जाए. Let us read one more word. आइए एक और वचन हम पढ़ते हैं. James 5:11. याकूब अध्याय 5:11. देखो हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं. तुमने अय्यूब के धीरज के विषय में तो सुना ही है और प्रभु की ओर से जो उसका प्रतिफल हुआ उसे भी जान लिया. God is very compassionate and merciful. परमेश्वर तो निश्चय बहुत ही करुणामय और दया करने वाला है. He made the holiness of Job to be perfect. उसने अय्यूब की पवित्रता को सिद्ध बनाया.
But he did not leave him there. लेकिन उसे वहीं पर नहीं छोड़ा. The Bible says. बाइबल कहती है. In Job 42 and verse 10. या अय्यूब अध्याय 42 वचन 10 में. Whatever Job thought he has lost forever was given back to him in double measure. अय्यूब ने जो कुछ भी सोचा कि उसने वो सब कुछ खो दिया, परमेश्वर ने उसे दुगने नाप में उसे दिया. Not only made his holiness perfect. केवल उसकी पवित्रता को सिद्ध ही नहीं किया. Hallelujah. Hallelujah. He gave everything back to him in double measure. उसने सब कुछ उसे दुगनी मात्रा में दो गुना लौटा दिया. Job 42:11 says. अय्यूब 42:11 कहता है. Job's brothers and sisters came. अय्यूब के भाई और बहन आए. His friends came. उसके दोस्त आए. Everybody gave him a silver coin. सब लोगों ने उसे चांदी का सिक्का दिया. And a gold ring. और सोने की अंगूठी दी. And they consoled him and comforted him. और उन्होंने उसे तसल्ली दी, उसे सांत्वना दिया. In every way God bless him in double measure. हर तरह से परमेश्वर ने उसे दुगनी आशीष दी. I saw his tomb in Iraq. मैंने इराक में उनकी कब्र को देखा है. I saw his tomb. मैंने उनकी कब्र को देखा है. They have built a beautiful mosque over it. उस पर उन्होंने बहुत ही अच्छी मस्जिद बना दी है. There are two wells by his mosque. और उनकी उस मस्जिद के दोनों तरफ कुएं हैं. People come from far and wide to take the water from this little two wells. और लोग तो इस दो छोटे छोटे कुएं से पानी लेने के लिए बड़े दूर दूर से आते हैं. Because Job had skin problem. क्योंकि अय्यूब को चर्म रोग था. And God healed him. और परमेश्वर ने उसे चंगाई दी. These waters, when they are poured upon people who have even leprosy, they are healed immediately. ये पानी जबकि ऐसे चर्म रोगी के ऊपर में, यहाँ तक कि कोड़ी के ऊपर जब छिड़का जाता है, उंडेला जाता है, तो तुरंत चंगाई पाते हैं. Oh, God has honored him. परमेश्वर ने उसका कैसे आदर किया. It's a small village. वो तो एक छोटा सा गांव है. Small village near Baghdad. और बगदाद के पास का एक छोटा सा गांव. But people come from all over the world. लेकिन पूरी दुनिया से लोग आते हैं. To take the water from that well. कि उस कुएं से वो पानी निकालें. Always people are praying around his in that mosque. हमेशा लोग उस मस्जिद में वहां पर प्रार्थना करते रहते हैं. How much they honored him. सच में उसका कितना आदर किया गया है. How much God honored. सच में परमेश्वर ने अय्यूब का कितना आदर किया. My dear brothers and sisters, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, it is true that we are made to make sacrifices. निश्चय ही हमें बलिदान करना होगा. Just to perfect our holiness. हमारी पवित्रता को सिद्ध बनाने के लिए. But the Bible says, बाइबल ये कहती है, God will honor your patience. परमेश्वर आपके धीरज का आदर करेगा. Right in this world. बिल्कुल इस संसार में. In this world itself, he will honor you. इस संसार में वो आपका आदर करेगा. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you one excellent verse in the Bible. चलिए बाइबल के एक बहुत ही सुंदर वचन को मैं आपको बताता हूँ. Proverbs 23:17-18. नीति वचन अध्याय 23:17-18. तू पापियों के विषय मन में डाहा न करना, दिन भर यहोवा का भय मानते रहना, क्योंकि अंत में फल होगा और तेरी आशा न टूटेगी. Amen. Amen. There shall be an end surely. अंत में तो फल होगा. Surely there shall be an end. निश्चय ही अंत होगा. Your hope shall not be cut off. आपकी आशा तोड़ी नहीं जाएगी. You are waiting in hope tonight. आज आप आशा में रुके हुए हैं. You have been walking in the valley of tears. आप आंसुओं की तराई में चलते आ रहे हैं. The valley of sickness. बीमारी की तराई. Valley of sorrow. दुखों की तराई. Valley of debt and borrowing. मृत्यु और उधार लेकर कर्ज लेने की तराई. God is polishing you. परमेश्वर आपको चमका रहा है. God is perfecting your holiness. आपकी पवित्रता को सिद्ध बना रहा है. At the same time. और इसी के साथ. He is very compassionate. आप पर बहुत ज्यादा करुणा कर रहा है. Full of mercy. वो दया से भरा हुआ है. He will give back everything that you lost in double measure. आपने जो भी खो दिया उसे दुगनी मात्रा में आपको देगा. Hallelujah. Hallelujah. When is he going to give? और वो इसे कब देगा? When is he going to give? वो इसे कब देगा? Now. अभी. Now. अभी. Today. आज के दिन. Today. आज के दिन. The Bible says. बाइबल कहती है. Today is the day of salvation. आज का दिन उद्धार का दिन है. Today is the day of salvation. आज का दिन उद्धार का दिन है. We have cried enough. आपने काफी पुकार लिया. We have sacrificed enough. काफी बलिदान कर दिए हैं. Enough. अब काफी हुआ. Surely there shall be an end. निश्चय उसका अंत होगा. That is why God has brought you this evening here. और इसलिए परमेश्वर ने आज आपको यहाँ पर लाया. Lord Jesus Christ is walking amongst you. प्रभु यीशु मसीह आपके मध्य में चल रहा है. He is going to bless you. वो आपको आशीष देगा. 3 years we were crying and crying for our daughter Angel. 3 साल तक हम हमारी बेटी एंजल के लिए बस रोते ही रहे. 2 pastors one day came.
एक दिन दो पास्टर्स आए। They said, we have brought an excellent girl to be married to your son Paul. हम आपके लिए आपके बेटे पॉल की शादी के लिए एक बहुत ही अच्छी लड़की का रिश्ता लेकर आए। And they took us to see the girl. और वो हमें उस लड़की से मिलाने के लिए ले गए। Oh, we were very happy. हम बहुत ही खुश थे। We asked her, what's your name? हमने उससे पूछा आपका नाम क्या है? She said, my name is Evangeline. उन्होंने कहा मेरा नाम Evangeline. Hallelujah. Hallelujah. We were shocked. हम चकित हो गए. That was the name of my daughter. वो तो मेरी बेटी का नाम था. Daughter who died. वो बेटी जो मर चुकी थी. Her name was Evangeline. उसका नाम Evangeline था. This girl proposed to my son. Her name also is Evangeline. मेरे बेटे के लिए जिस लड़की का रिश्ता आया उसका भी नाम Evangeline है. Oh, we were shocked. हम चकित हो गए. We were thrilled. हम बिल्कुल रोमांचित हो गए. And the marriage was over. और फिर जब शादी हुई. And then she came home. और जब वो घर में आई. As she came home. जैसे वो घर में आई. She embraced me. उसने मुझे गले लगा दिया. She kissed me. उसने मेरे मुझे चूमा. She embraced my wife. उसने मेरी पत्नी को भी गले लगाया. And kissed my wife. और मेरी पत्नी को भी चूमा. And she said. और उसने कहा. Daddy. Daddy. And she called me wife mummy. और उसने मेरी पत्नी को मम्मी कहा. After the death of our precious daughter Angel. हमारी बहुमूल्य बेटी एंजल की मृत्यु के बाद. My wife was going through her diary. मेरी पत्नी अपनी डायरी देख रही थी. In the diary my daughter has written. उस डायरी में मेरी बेटी ने लिखा था. Of all the things that I love in this world. इस संसार में मैं जिन चीजों से प्यार करती हूँ. All the things that I cherish in this world. इस संसार में जो भी चीजें मुझे पसंद है. I cherish my father's kisses all the more. उससे बढ़कर मुझे मेरे पिताजी का चूमना पसंद है. Oh, when we read it. जब हमने इसे पढ़ा. We cried and cried. हम खुद रो पड़े. We cried and cried. हम बहुत रो पड़े. 3 years passed by. 3 साल बीत गए. When this new girl came into our home. जब ये नई बेटी हमारे घर में आई. She called us daddy and mummy. उसने हमें माँ और पिताजी कहा. And she kissed us. उसने हमें चूमा. She is a daughter to us. वो हमारे लिए हमारी बेटी है. We never feel she has been imported from some home. हमने कभी ये महसूस नहीं किया कि ये दूसरे घर से आई है. God has blended our hearts together. परमेश्वर ने हमारे दिल को एक साथ जोड़ दिया. Every day my wife and myself we kiss her several times. और हर रोज मेरी पत्नी और हम उसे कई बार चूमते. Not only that. केवल इतना ही नहीं. When she came to our house. जब वो हमारे घर में आई. Lord Jesus filled her with the Holy Spirit. प्रभु यीशु मसीह ने उसे पवित्र आत्मा से भर दिया. One day he said. एक दिन उसने कहा. I'm transferring all the gifts of the Holy Spirit which is upon you to your daughter. और जो कुछ भी तेरे पर में पवित्र आत्मा के वरदान है वो सब कुछ मैं तेरी बेटी को दे रहा हूँ. And God began to use her. और परमेश्वर उसका उपयोग करने लगा. Praise God. What's your name? परमेश्वर की स्तुति. I'm actually a Carmen Alimenais. You're happy John. Yeah. Happy today she was talking about happy meal. And happy John has got God's blessings. You're a Karunian. What a joy. Where are you working? In Infosys. My sister was giving the message. She told that we should not be condemned by the Holy Spirit which we receive, but it should flow from others. And during the prayer time. The Holy Spirit is coming upon you freely. पवित्र आत्मा आप पर पूरी तरह से आ रहा है. Is given to you freely. और उसे मुफ्त में दिया गया. Receive. ले ले. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु. Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु. The Holy Spirit power came upon me and I couldn't control and I fell in the ground. Nobody touched me. I fell in the ground and I saw a vision like a lot of people are drenched and drowned in the mighty river flow. I was seeing like that. And it's going to happen through you. Amen. God bless. When we see how God is using you. जब हम ये देखते हैं कि परमेश्वर किस तरह से इसका उपयोग कर रहा है. Tears of joy. हम तो आनंद के आंसू बहाते हैं. When we see our 3 grandchildren. जब हम हमारे 3 नाती-पोती को देखते हैं. We shed tears of joy. हम आनंद के आंसू बहाते हैं. True, we cried once. एक बार हम तो रोए थे. We screamed once. एक बार हम पुकारे थे. I Dinakaran, the preacher screamed. मैं दिनाकरन जो एक प्रचार हूँ मैं चिल्ला उठा. I will never preach again. मैं यही कह रहा था कि मैं फिर प्रचार नहीं करूंगा. But God forgave me. लेकिन परमेश्वर ने मुझे माफ किया. God is a God of compassion. परमेश्वर करुणा में परमेश्वर है. God is a God of mercy. परमेश्वर दया का परमेश्वर है. He says, उसने कहा, Surely there shall be an end. निश्चय ही अंत होगा. Surely there shall be an end. निश्चय ही अंत होगा. Every problem must end. हर एक समस्या का अंत होगा. Every tear must end. हर एक आंसू खत्म होंगे.
Every debt and borrowings must end. हर एक कर्ज और उधार लेने की जो बात है उसे खत्म होना ही होगा. Cheer up my brother. हिम्मत बांधे मेरे भाई. Cheer up my sister. मेरी बहन हिम्मत रखें. We will tell Jesus Christ two things tonight. आज हम यीशु मसीह से दो बातें कहेंगे. Number one. Number one. We will tell him. हम उससे कहेंगे. Father. पिता. Give me perfect holiness. मुझे सिद्ध पवित्रता दे. Give me perfect holiness. मुझे सिद्ध पवित्रता दे. Make me holy. मुझे पवित्र बना. Make me holy. मुझे पवित्र बना. Forgive my sin. मेरे पापों को माफ कर. Forgive my lack in holiness. पवित्रता में जो मेरी कमी है उसे तू माफ कर. At the same time. और इसी के साथ. My dear. मेरे आंसुओं को पोंछ दे. Please put an end to my sorrow. मेरे दुखों का अंत कर दे प्रभु. It's enough, Lord. अब काफी हो चुका. It's enough. काफी हो चुका. Please put an end to my sorrow. मेरे दुख का अंत कर दे. We are going to pray tonight. आज हम प्रार्थना करेंगे. God is going to give us both the blessings tonight. परमेश्वर हमें दोनों आशीष देगा. Hallelujah. Hallelujah. He has only brought you here. उसने तो आपको यहाँ पर लाया है. He has only brought you here. उसने बस आपको यहाँ पर लाया है. You have not come here on your own. आप खुद यहाँ पर नहीं आए. He has brought you. उसने आपको लाया है. God has brought you. परमेश्वर ने आपको लाया है. Make you holy. कि आपको पवित्र बनाए. Make you holy. आपको पवित्र बनाए. Perfect your holiness. आपकी पवित्रता को सिद्ध करे. And to wipe away your tears. और आपके आंसुओं को पोंछ दे. He is going to walk amongst you now. वो अभी आपके बीच में चलेगा. He will ask you. वो आपसे पूछेगा. My son. मेरे बेटे. My daughter. मेरी बेटी. What have you lost in life? तूने जीवन में क्या क्या खोया? What have you lost? तूने क्या क्या खोया? Let me give it back to you double measure. मैं तुझे दुगना उसे लौटाऊंगा. Double measure. दुगना लौटाऊंगा. Double measure. दुगना दूंगा. My friend. मेरे मित्र. I'm ready to pray for you right now. तैयार हूँ आपके लिए इसी समय प्रार्थना करूँ. Every sickness in your child's body will be healed today. आपके इस बच्चे के शरीर में हर एक बीमारी प्रभु ठीक करेगा. I see a young child caught by witchcraft. और मैं एक जवान बच्चे को देखता हूँ जो दुष्टात्मा से ग्रसित है. She is a girl. वो लड़की है. Her name is Sangeeta. उसका नाम संगीता है. All the time bound by the evil power. हर एक समय दुष्टात्मा की शक्तियों से बंधा है. But right now. लेकिन इसी समय. Jesus is coming upon her. यीशु मसीह उसके ऊपर में आ रहा है. Coming near her, उसके नजदीक आ रहा है. Laying hands upon her, अपने हाथ को रख रहा है. Healing her, चंगाई दे रहा है. As she is healed, और जैसे वो चंगाई पाती. Many, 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 many children are healed right now. कई बच्चे ऐसे भी शिफा पाएंगे. There's a mother who is praying. एक माँ है जो दुआ कर रही है. Lord, my child is not drinking milk. प्रभु मेरा बच्चा दूध नहीं पी रहा है. God is touching the organs of the child. परमेश्वर उस बच्चे के अंगों को स्पर्श कर रहा है. And making it perfectly all right. और बिल्कुल ठीक कर रहा है. That your child shall live. ताकि आपका बच्चा जीवित रहे. Your child shall be healthy. आपका बच्चा स्वस्थ रहे. Your child shall have new digestive organ. और आपके बच्चे के पास एक नई पाचन क्रिया हो. Thank you, Master. धन्यवाद स्वामी. Father. पिता. I pray for your children. आपके बच्चों के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ. And I pray along with your children to you. और आपके बच्चों के साथ मिलके प्रार्थना करता हूँ. प्लीज ब्लेस देम. प्रभु प्लीज कृपया उनको आशीर्वाद दीजिए. स्पेशली लेट योर पीस कम अपॉन देयर चिल्ड्रन. और विशेष करके प्रभु आप प्रभु जी आपका आशीर्वाद आपके बच्चों में आए. डू मिरेकल. चमत्कार कीजिए. डू मिरेकल. चमत्कार कीजिए. एवरी हियरिंग प्रॉब्लम दैट द लिटिल चिल्ड्रन आर सफरिंग फ्रॉम Let it be healed in Jesus' name. हर एक सुनने की तकलीफ जिससे बच्चे ग्रसित है यीशु मसीह के नाम से ठीक हो जाए. Let the ears open now in Jesus' name. कान यीशु मसीह के नाम से खुल जाए. Every blind eye. हर एक अंधी आंखें. Be healed in Jesus' name. Be healed. यीशु मसीह के नाम से ठीक हो जाए. ठीक हो जाए. Lord, open the eye. परमेश्वर आंखों को खोलिए. Touch every dumb mouth. हर एक प्रभु गूंगे मुंह को स्पर्श कीजिए. Let them speak in Jesus name. यीशु के नाम में वे बोलने पाएं. Touch them. उन्हें स्पर्श कीजिए. Touch them. स्पर्श कीजिए. Every cancer. हर एक कैंसर. Come out of the little children. छोटे बच्चों से निकल आए. Come out of the elders. बड़ों से निकल आए. Come out. निकल आए. In Jesus name. प्रभु यीशु के नाम. Lord, every organ that is not functioning. परमेश्वर हर एक शरीर के अंग जो काम नहीं कर रहे हैं. Heal the body. प्रभु उनके शरीर को शिफा दीजिए. Heal, Master. ठीक कीजिए प्रभु जी. Master.
Swami, bless the children and make them study well. छोटे बच्चों को आशीर्वाद दीजिए कि वो अच्छा अध्ययन कर सकें. Let your wisdom come into them now. आपकी बुद्धिमत्ता उनके ऊपर में इसी समय आ जाए. Harish, God touched you right now. प्रभु आपको इसी समय स्पर्श किया. Thank you, Holy Spirit. धन्यवाद पवित्र आत्मा. Lebrahan, God touched you right now, Lebrahan, प्रभु आपको इसी समय स्पर्श करता है. God's healing power is flowing into you. परमेश्वर का चंगाई का सामर्थ आपके अंदर प्रवेश कर रहा है. His mental ability is coming into you right now. और उसकी मानसिक सामर्थ आपके अंदर में आ रहा है इसी समय. Thank you. धन्यवाद. Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु. Bless the children. बच्चों को आशीर्वाद. Let them have godly nature. उनके पास ईश्वरी स्वभाव हो. Let them excel in their studies. और अपने पढ़ाई में उत्तमता को प्राप्त करें. Let them love their parents. और अपने माता पिता को प्यार करें. Let there be peace in the family. परिवार में शांति रहे. Thank you for blessing them. धन्यवाद प्रभु उनको आशीर्वाद देने के लिए. In Jesus' name. यीशु के नाम में. Amen. Amen. Amen.